दिखाने बाया शर्ट दिखाना वहाँ पेपर जगह कहाँ नमस्कार, आप लाइव बिहार देख रहे हैं। मैं हूं करिश्मा। बिहार में 2 सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं, तारापुर और कुशेश्वर स्थान। सभी राजनीतिक पार्टियों ने अपनी ताकत झोंक दी है। इधर लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष की बात करें चिराग पासवान की, तो चिराग पासवान भी पूरे जोरों शोरों से अपनी ताकत झोंक दिए हैं। लगातार अंजू देवी के समर्थन में वोट मांगते हुए दिखाई दे रहे हैं। लोगों से अपील कर रहे हैं कि अंजू देवी को वोट देकर भारी मतों से विजयी बनाइए। सूत्रों के हवाले से जो खबर हमारे पास मिली है उसके मुताबिक चिराग पासवान कल तारापुर में होंगे। तारापुर में अपने उम्मीदवार चंदन सिंह के समर्थन में वोट मांगते हुए दिखाई देंगे। जो तस्वीरें हमारे सामने आई है उसको आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि किस तरह से चिराग पासवान भींगते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनके साथ ही साथ लोग छाता लेते हुए घूम रहे हैं। चिराग पासवान जिंदाबाद के नारे भी लगाए जा रहे हैं। महिलाएं आरती दिखा रही है और चिराग पासवान का स्वागत कर रही है। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान कुशेश्वर स्थान से प्रत्याशी अंजू देवी के पक्ष में जनसंपर्क अभियान चलाया और इस दौरान वो हिरनी, हरौली, सहरवा घाट, समैला, पकाही, मुरकाही, चिंगरी, बलहा एवं सिमराहा सहित दर्जन भर गांवों में लोगों से जनसंपर्क किया। इस दौरान उन्होंने आम जनता से हेलीकॉप्टर छाप पर बटन दबाकर विजयी बनाने की अपील भी की। मौसम खराब होने की वजह से लोगों में चिराग से मिलने की होड़ लगी हुई थी। लोग भारी बारिश में भीगते हुए चिराग पासवान का गर्मजोशी के साथ स्वागत करते हुए नजर आए। वहीं चिराग पासवान आम लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि मैं लोगों के अंदर जो जोश देख रहा हूँ वो जोश निश्चित रूप से कुशेश्वर स्थान के तकदीर को बदलेगा। युवा एवं दलित विरोधी नीतीश सरकार को उखाड़ फेंकने का काम करेगी। चिराग पासवान ने कहा कि नीतीश कुमार सड़क की जाल बिछाने की बात करती है, लेकिन साफ झलक रहा है कुशेश्वर स्थान विधानसभा के सड़कों की स्थिति बदतर है। सीएम नीतीश कुमार कुशेश्वर स्थान विधानसभा में अपने दर्जन भर मंत्री एवं विधायकों को उतार दिए हैं। कई सांसद कैंप कर रहे हैं, लेकिन इन सांसदों का काफिला उस समय कहाँ गायब था जब लोग बाढ़ की विभीषिका से झेल रहे थे, जब कोरोना महामारी से यहाँ के लोग परेशान थे। चिराग ने आगे कहा कि कुशेश्वर स्थान में एक ढंग का अस्पताल नहीं है, लेकिन नीतीश कुमार ढिढोरा पीटेंगे कि 16 वर्षों में इतना विकास हुआ है। उन्होंने कहा कि अगर सही में विकास हुआ होता तो सीएम नीतीश कुमार बताए कि कुशेश्वर स्थान विधानसभा में एक भी ढंग का अस्पताल क्यों नहीं है। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि कुशेश्वर स्थान में महाविद्यालय नहीं है और यहाँ के युवा विरोधी सरकार विकास की बात करती है। स्थान से नीलेश कुमार सोनी ने भेजी है। उन्होंने दिखाया है कि किस तरह से चिराग पासवान भीगते हुए लोगों से मिल रहे हैं और लोग भी उनका गर्मजोशी के साथ स्वागत कर रहे हैं। आपको बता दें कि मौसम खराब होने की वजह से चिराग पासवान बारिश में भीगते हुए दिखाई दिए। लोग छाता लेकर चिराग पासवान का स्वागत करते हुए दिखाई दिए। बिहार से जुड़ी तमाम अपडेट के लिए आप देखते रहें लाइव बिहार। धन्यवाद। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी सब्सक्राइब कर ले और फेसबुक पर लाइक करना न भूलें। लाइव बिहार यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेसबुक पर लाइक जरूर करें।